दोस्तों, अगर आपके फ़ोन का वॉल्यूम कम हो गया है, आवाज़ बहुत कम आती है, यानी कोई भी मूवी देखते हैं आप या फिर कोई म्यूज़िक सुनते हैं तो आपको आवाज़ प्रॉपर नहीं आती है और जो भी आवाज़ आती है वो क्लियर नहीं आती है, जिसकी वजह से आप सोच रहे हैं कि आप अपने मोबाइल को सर्विस सेंटर पे या फिर कहीं किसी और शॉप पे ठीक करा लें। तो आपको आज इस वीडियो में मैं कुछ ऐसी सेटिंग बताने वाला हूँ जिसके बाद आपको किसी सर्विस सेंटर या किसी शॉप पे जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी अपने फ़ोन की वॉल्यूम को ठीक कराने के लिए। तो इस वीडियो में मैं आपको 3 ऐसी बेहतरीन सेटिंग बताने वाला हूं जो अगर आप सही तरीके से कर लेंगे तो आपके फ़ोन का वॉल्यूम जो है 100% नहीं दोस्तों 500% बढ़ जाएगा। जी हाँ दोस्तों, तो वीडियो में बने रहिए और वीडियो पूरा देखिए। तो हेलो दोस्तों, मेरा नाम है अशार और आप देख रहे हैं चितवट टेक चैनल। चलिए बिना किसी देरी के वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए। तो सबसे पहली सेटिंग जो हमें करनी है वो अपने फ़ोन की मेन सेटिंग में आके करना है। फ़ोन की मेन सेटिंग में आप आ जाइए और उसके बाद यहाँ पर थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करते हुए नीचे आ जाइए तो आपको यहाँ पर एक सेटिंग मिल जाएगी एडवांस फीचर के नाम से। एडवांस सेटिंग के नाम से भी हो सकती है आपके फ़ोन में या किसी और नाम से भी हो सकती है। तो आपको उसमें एक एक्सेसिबिलिटी ढूंढ लेना है। अगर उसमें नहीं हो तो कुल मिला के आपको अपने फ़ोन में एक्सेसिबिलिटी नाम की जो सेटिंग होती है उसको सर्च कर लेना है, ढूंढ लेना है। ठीक है, तो आपको इसको क्लिक करना है, एक्सेसिबिलिटी को आपको क्लिक करना है। अब उसके बाद यहाँ पर हमें एक ऑप्शन दिया गया है हियरिंग इन्हेंसमेंट। ये देखिए लिखा हुआ है हियरिंग इन्हेंसमेंट, आपको इसको क्लिक करना है। और इसको जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपको इसमें थोड़ा स्क्रॉल डाउन नीचे करेंगे तो यहाँ पर एक मोनो ऑडियो नाम का एक ऑप्शन मिलेगा। इसको आपको ऑन करना है, आपके फ़ोन में ऑफ होगा। तो सबसे पहली सेटिंग आपको इसे कर लेनी है, मोनो ऑडियो को आपको ऑन कर लेना है। तो सबसे पहली सेटिंग आप इसको कर लीजिए। अब उसके बाद दूसरी सेटिंग के लिए हमें अपने सेटिंग वाले ऑप्शन में ही रहना है और यहाँ पर हमें एक ऑप्शन मिल जाता है साउंड एंड वाइब्रेशन का। ये आपके फ़ोन में साउंड एंड वाइब्रेशन के नाम से ही होगा, तो इसको आपको क्लिक करना है। और आप किसी भी कंपनी का फ़ोन यूज़ करते हैं ये सेटिंग आपको ज़रूर से ज़रूर मिलेगी आपको फ़ोन में। और उसके बाद यहाँ पर एक वॉल्यूम नाम का ऑप्शन मिला हुआ है, तो इस वॉल्यूम नाम का जो ऑप्शन है इसको आपको क्लिक करना है। और यहाँ पर आप देख रहे हैं कि सारी की सारी सेटिंग आपकी फुल है, यानी फुल वॉल्यूम पे आपका सेट है। लेकिन एक सेटिंग जो है ये फुल पे नहीं है, तो इसके लिए हमें करना क्या होगा, ये जो ऊपर 3 डॉट है इसको आपको क्लिक करना है। और यहाँ पर देखिए अब लिखा हुआ आ गया है मीडिया वॉल्यूम लिमिट, इसको आपको क्लिक करना है। और इसको क्लिक करने के बाद ये आपका यहाँ पे ये जो लेवल है आपका यहाँ पर होगा, तो इस लेवल को आपको बिल्कुल हाई लेवल पे कर देना है, यानी आगे तक बिल्कुल पहुंचा देना है। और उसके बाद ये जो नीचे पेन है, नीचे बटन लिखा हुआ है सेट वॉल्यूम लिमिट पेन, इसको आपको ऑन करना है। और उसके बाद यहाँ पर एक नॉर्मल सा कोई पिन बना लीजिए, जैसे कि मैं बना लेता हूँ 4 डिजिट का 1 2 3 4, ठीक है। और कंटिन्यू कर दीजिए, फिर कंफर्म कर दीजिए 1 2 3 4 और ये सेटिंग आपकी ऑन हो गई। यानी ये आपकी वॉल्यूम जो कम थी ये आपकी वॉल्यूम फुल हो गई। अब इसको जब आप बंद करेंगे, आप चाहते हैं कि इसको बंद करना, तो उसी तरीके से आप इसको इस तरीके से बंद करेंगे और फिर आपको वही पिन डालना है और उसके बाद आपकी ये सेटिंग बंद हो जाएगी। उसके बाद इसको चाहे जहाँ पे आप इसको सेट कर सकते हैं। तो आपको दूसरे नंबर की सेटिंग इसको ज़रूर से ज़रूर कर लेना है। अब इसके बाद भी अगर आपके फ़ोन की वॉल्यूम नहीं बढ़ा तो उसके बाद दोस्तों आपको अपने फ़ोन में एक छोटा सा ऐप इंस्टॉल करना है। ये देखिए ऐप, इस ऐप को जैसे ही आप ओपन करेंगे तो कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। इसको मैं आपको बाद में बताता हूँ कि ये ऐप का नाम क्या है और इसको कैसे यूज़ करना है। देखिए आपको इसको जैसे ओपन करेंगे तो इस तरह से इंटरफेस आएगा और यहाँ पर आपको ये सेटिंग का ऑप्शन दिया गया है कोने में, इसको आपको क्लिक करना है। अब उसके बाद फिर आपको अपने इस ऐप की सेटिंग में आना है और जैसे सेटिंग में आएंगे तो ये जो ऊपर 2 टिक है ये अगर आपके फ़ोन में न टिक हो इसको आपको टिक कर लेना है सबसे पहले। और उसके बाद यहाँ पर जो मैक्सिमम अलाउ बूस्ट लिखा हुआ है इसको आपको क्लिक करना है और ये ऐप की तरफ से 60% पे सेट होके आता है। सबसे पहले तो आप इसको 60% पे ही रहने देना अगर आपका इतने में काम हो जाए तो, नहीं तो इसके बाद आप इसको ऊपर नीचे भी कर सकते हैं, यानी 100% तक आप इसको बढ़ा सकते हैं। लेकिन इसको मैं कहूँगा कि आप 60% तक ही रखिए। उसके बाद बैक आ जाइए और बैक आने के बाद फिर ये देखिए यहाँ नीचे लिखा हुआ है बूस्ट का ऑप्शन, इस सेटिंग को आपको इस तरीके से बढ़ाना। इसको आपको डायरेक्ट बिल्कुल हाई पे नहीं ले जाना है, नहीं तो आपके फ़ोन का स्पीकर फट भी सकता है क्योंकि इसका बहुत ज़्यादा वॉल्यूम हाई हो जाता है। तो आप पहले इसको 10 पे करके देख लीजिए, फिर 20 पे करके देख लीजिए, यानी जितने पे आपका काम चले उतने पे आपको इसको सेट कर देना है।
और उसके बाद आपको अगर ऐसा लगता है कि यहाँ से नहीं हो रहा है आपका, तब उसके बाद आपको यहाँ सेटिंग में आना है और सेटिंग में आने के बाद यहाँ पर क्लिक करना है और उसके बाद 70%, 80% या 90% तक आप सेट कर सकते हैं, 100% भी आप सेट कर सकते हैं। लेकिन मेरी मानिए तो उसको 60% पर रहने दीजिए, वहाँ आपको जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। यहीं से ही आपकी वॉल्यूम इतनी ज़्यादा हाई हो जाएगी कि आप कहेंगे तो बिल्कुल डीजे जैसी आवाज़ आ रही है। तो यही कुछ सेटिंग दोस्तों अपने फ़ोन में कर लीजिए और उसके बाद आपके फ़ोन की जो वॉल्यूम की प्रॉब्लम है वो 100% दूर हो जाएगी। अब आपको वो ऐप मिलेगा कहाँ? उसके लिए हमें आना होगा अपने प्ले स्टोर में, और प्ले स्टोर में जैसे ही आएंगे तो यहाँ पर हमें सर्च करना होगा वॉल्यूम बूस्टर। ये देखिए, जैसे आप वॉल्यूम बूस्टर को आप सर्च करेंगे तो ये जो ऐप लिखा हुआ आ गया है, इसी को आपको इंस्टॉल कर लेना है और इसी में वो सारी सेटिंग कर लेनी है। वीडियो अच्छी लगी होगी, अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, कमेंट करें, शेयर करें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।